असलम वेलकम बैक टू एन अदर वीडियो मैं हूँ असनैना आफ्ताब और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल हरल किचन क्लब तो आज की जो वीडियो है ये सिर्फ और सिर्फ शौकीन हजरात के लिए है आज की वीडियो में एक बहुत बड़ी अफसोसनाक खबर जो है वो मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करने वाला हूँ क्योंकि जैसे ही टिकटॉक ओपन की जाती है यूट्यूब ओपन करते हैं स्काइप ओपन करते हैं मतलब सोशल मीडिया का कोई भी आप ऐप देख लें उसको ओपन करते हैं तो वहाँ पे एक ही खबर चल रही है वो क्या है वो खबर ये है कि उस्ताद मोइन नवाज़ घुमन के कबूतर चोरी हो गए यार आप मुझे ये बात बताएं जिस बंदे ने ये चोरी किए हैं या जिसने चोरी करवाए हैं सबसे पहले तो उसको ये सोचना चाहिए कि इस बंदे ने चालीस साल से इस शौक़ को रखा हुआ है वो चालीस साल से ये शौक कर रहा है तो चालीस साल उसने मेहनत की है जोड़े बनाए आपको बताता चलूँ कि ये साल मई नवाज़ घुमन जो है इसके पास जो कबूतर हैं बहुत ही कमाल के हैं और किसी ने उसके कबूतर चोरी कर लिए हैं यार मैं ना तो कोई इतना शौक़ रखने वाला बंदा हूँ बस मैंने ये सोशल मीडिया पे ये एक बहुत बड़ी अफसोसनाक खबर है मेरे लिए तो और जो लोग आप शौक़ करते हैं उनके लिए भी ये बहुत बड़ी बुरी खबर है कि अगर आज उस्ताद मैनवाज़ घुमन के साथ ये हो सकता है तो कल को आपके साथ भी हो सकता है कल को आपके कबूतर भी गायब किए जा सकते हैं कबूतर की नस्लें बनाना इतना आसान काम नहीं है ऐसे शौक़ नहीं होता है कि दो कबूतर इधर से पकड़ लिए दो कबूतर इधर से पकड़ लिए और उनके बच्चे निकाल लिए तो कहा जी कि मैं पंद्रह साल से शौक़ कर रहा हूँ मैं बीस साल से शौक़ कर रहा हूँ शौक़ ऐसे नहीं होता है शौक़ ऐसे होता है जैसे उस्ताद मोई नवाज़ घुमन ने किया है यार उसकी आंखों में देखें एक बहुत बड़ी बड़ी बहुत बड़ी चीज़ नज़र आ रही है अगर आप समझते हैं तो जिस बंदे ने ये कबूतर निकाले हैं जिसने निकलवाए हैं जिसको भी खबर है मेरी आपसे अपील है कि उस बंदे के कबूतर वापस किए जाएं और अगर आपने किसी लालच की वजह से निकाले हैं तो उनके ग्रुप की तरफ से बीस लाख रुपए इनाम रखा गया है आप बीस लाख रुपए ले सकते हैं खबर देने वाले कोलीहद इनाम मिलेगा तो बर करम जिसके पास हैं वो ख़ुद सामने ना आए किसी लिंक से वो उनके कबूतर वापस करें ताकि चालीस साल की उनकी मेहनत ज़ाया ना हो। ख़ैरत आपकी अगर गवारा करती है अगर आप इंसान हैं अगर आप समझते हैं कि ये एक बहुत बड़ी लानत वाला काम किया आपने तो आप ये कबूतर उनको वापस करें डरने की ज़रूरत नहीं है आज तो आपको किसी ने नहीं देखा है लेकिन खुदा अल्लाह तो आपको देख रहा है वो तो आपको सज़ा ज़रूर देगा ना खुदा से डरें और उनकी चीज़ें उनको इज्ज़त तरीक़े के साथ वापस करें उस्ताद मोइन नवाज़ गुमन जो है ये पूरे पंजाब में जितने ज़्यादा कप हुए सबसे ज़्यादा कप जीतने वाला ये उस्ता नवाज़ गुमन है और ये पूरे कबूतरबाजी के सबसे बड़े शौकीन हैं तो यार कुछ ख्याल करें मैं बार बार आपको कह रहा हूँ जिस दोस्त के पास ये वीडियो जाए वो अपने यूट्यूब चैनल पे लगाए फेसबुक ग्रुप पे लगाए फेसबुक पे लगाए व्हाट्सअप पे लगाए TikTok पे लगाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो जो है वो लोगों तक पहुँचे और जिस बंदे ने ये काम किया या जिसने करवाया है वो वापस करें उसको उस्ताद मैनवाज़ गुमन को वो चीज़ें उसकी वापस करें दूसरी बात अगर आपने उनके साथ मुकाबला करना है तो मुकाबला ऐसे नहीं होता मुकाबला मैदान में आके करें ना तो चोरी करने से मुकाबला होता है ना किसी के साथ जाति करने से मुकाबला होता है मुकाबला होता है तो आप अपने कबूतर लेके मैदान में आए ना तो उसके साथ उड़ा के देखें तो फिर पता चलता है कि कौन बड़ा है ये कौन छोटा है ऐसे पता नहीं चलता है जैसे काम आपने किए हैं सारे दोस्त मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वीडियो उस बंदे के पास पहुंचे जिसने कबूतर निकाले हैं या हैं, और वो ये मेरा पैगाम सुन के उस्ताद मईन नवाज़ गुमन को घर जा के भी करे और उसको वो चीज़ें वापस करें अगर मेरे अल्फाज आपको बुरे लगे तो मैं माजरत करता हूँ लेकिन जो सच है वो सच है अगर आपको वीडियो ये हमारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक कर लें सब्सक्राइब कर लें बेल को क्लिक कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त अल्लाह हाफिज़